बजट कम है और पीसी लेने का सोच रहे हो तो ये भी तो ले ही सकते हो, जिसमें पढ़ाई लिखाई, कोडिंग, गेमिंग, एनिमेशन का भी काम हो जाता है। कुछ भी। अब इसमें क्या क्या कंपोनेंट यूज हुआ ये भी जान लो। प्रोसेसर यूज कर रहे Ryzen 3 3200G, रैम 8GB, SSD 500GB, मदरबोर्ड B450, एंड स्पोर्ट का एक पावर सप्लाई और ये कैबिनेट। अब इसमें जो ग्राफिक्स दिया वही तो गजब का है, जिसमें गेमिंग और वीडियो एडिटिंग आराम से हो जाता है। और जहाँ तक ये CPU का प्राइस है 18 से 19 हजार के बीच में आ जाता है। तुमको भी अगर सेम पीसी चाहिए तो आओ हमारे वेबसाइट पे करो ऑर्डर। और जहाँ तक पीसी की सुंदरता की बात करें तो रखो टेबल के ऊपर यूज करो। और हाँ, अगर मॉनिटर नहीं है तो टीवी में लगा के यूज कर लो। तो बस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खत्म।